आंवले की आज एक ऐसी रेसिपी तैयार करेंगे, बाल झड़ना, कमर का दर्द, सिर दर्द, खांसी, बुखार अगर हो रहा है ना तो रोज एक चम्मच खाइए, आपको पता ही नहीं चलेगा आपके सिर दर्द, कमर दर्द, बाल झड़ना और घुटनों का दर्द कब खत्म हो जाएगा पता ही नहीं चलेगा। आंवला लेना, इसे स्टीम कर लेना, उसमें क्या करना, कद्दूकस कर लेना, उसमें गुड़ और चीनी डालना, जितना आंवला उतना गुड़ और चीनी मिक्स करके अदरक डालना, अदरक के साथ इसमें गरम मसाला, हल्दी पाउडर, काला नमक और इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, दालचीनी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, खरबूजे के बीज डालेंगे। फुल वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर जाकर जरूर देखिएगा, आप सभी को बहुत पसंद आने वाली है।